हेलो, वेलकम टू दिस गार्डन वर्ल्ड। बहुत ही अच्छा इन्होंने डेकोरेट भी कर रखा है अंदर से। और इनकी लैंग्वेज में भिन्न भिन्न प्रकार के यहाँ पे पौधे मिलेंगे आपको। और ये पेड़ 235 हजार साल पुराना। ओह माय गॉड। फ्रेंड्स, अगर किसी को शौक हो ये सारी शोपीस टाइप चीज़ें लेने का तो आप यहाँ पे ले सकते हो। वैसे तो है बहुत अमेजिंग, बढ़िया बढ़िया आप रख सकते हो। जैसे कुछ चीज़ें आपको शार्क फॉसिल टीथ्स भी मिल सकते हैं यहाँ पे। देखो, मिलियन ईयर्स अगो ऐसा टीथ था। दिस इज द क्लॉ, नॉट टीथ। And the thank you. These are the crystals जो आप अपने घर में रख सकते हो जस्ट फॉर डेकोरेशन पर्पस। बहुत सुंदर है, बहुत ब्यूटीफुल है। They are like around $25, $30 and more beyond. ये $3 के हैं। और ये these are fossil shark teeth। ऐसे बहुत सारे आपको shark teeth मिल जाएंगे यहाँ पे। और आपको ये रहा खतरनाक वाला। दिस इज ऑल्सो सीरियस है, बहुत सारे। और ये तो मेरे को सबसे अच्छे लगे डेकोरेशन पर्पस के लिए। दीज क्रिस्टल्स आर गुड। ये देखो फ्रेंड्स, शेल्स हैं, शंख है, डिफरेंट टाइप ऑफ शंख। कितने का है? $30 का ये है। और आपको शो पीस काइंड ऑफ थिंग्स मिल जाएंगे यहाँ पे। शंख भी हैं कितने सारे। और कितना बड़ा है ये वाला। वेराइटीज ऑफ शंख है। कोई छेड़ा। दोस्तों, एक बहुत ही बढ़िया चीज़ दिखाती हूँ आपको जो हमने यहाँ पे एक्सप्लोर करी है। ये है एक फॉसिल, ठीक है, और ये 70 मिलियन साल पुराना है। और गेस करोगे ये कितने का है? ये वाला पीस ओनली, दिस इज़ फॉर $55,000। और ये छोटा साइज है $40,000, which is equivalent to रुपीज़ में 27 lakhs and 20 lakhs। अगर किसी को लेना हो तो यहाँ ज़रूर है। और ये बेहतरीन से शो पीस जो कि 70 मिलियन साल पुरानी है, अपने घर पे लेकर सजा लिए। मतलब यार सच में 70 मिलियन साल पुराना है। और ये $800 का है। नेडल पॉट्स।
सी के क्रिस्टल्स हैं जिनसे इन्होंने ऐसे बोर्ड्स भी बना रखे हैं कट करके। बहुत सुंदर लग रहे हैं, पेंट कर रखे हैं क्रिस्टल्स, बहुत ही सुंदर है। These are sea crystals। जो तू अगर लेगी वो 27 लाख रुपए का लेगा, उसे सर्टिफिकेट मांगो, पागल थोड़ी ना, ऐसे डाल कोई कुछ तो पता है, ऐसे कोई देख सकते हैं। और दोस्तों ये जो है डायनासोर का फॉसिल विच इज़ 260 मिलियन ईयर्स अगो, जो कि यूएसए में मिला था। ये डिटेल ये रखता है। यहाँ पे देखिए इतने बड़े बड़े शंख हैं और जो कि 300-350 डॉलर के हैं, और बाकी आपको ऐसे छोटे छोटे भी मिल जाएंगे। बहुत ही वैरायटी है, जैसे हैं फिंगर सी स्टार, हॉर्नेट स्टारफिश, और इतने सारे ये शंख हैं। ये तो इंडिया में भी देखा है ये वाला, बट बहुत बड़े बड़े जो आपने देखने हैं वो ये है टू बिग। फ्रेंड्स दीज आर सिल्वर और ये नेचुरल डायमंड क्रिस्टल्स हैं। These are all being preserved in छोटे छोटे bottles में। दोस्तों ये जो आपको पत्थर पे दिख रहा है ये फिश फॉसिल्स है, ठीक है। और उसके नीचे अब ये जो अब मैं कैप्चर करके दिखा रही हूँ ये डायनासोर है जो कि 260 मिलियन ईयर्स अगो पुराना है, 260 मिलियन साल पुराना। और अब डायनासोर के ज़रा दांत दिखा देती हूँ आपको। ये रहे उनके दांत। अलग अलग डायनासोर के अलग अलग दांत है। एक दांत है 120 डॉलर का और एक है 60 डॉलर। कमाल है। इन्हें कैसे मिस करते ये तो यहाँ की ब्यूटी है। ये डायनासोर क्या करिए। अपनी बहन की फोटो भी दिखा दे राइट पे। अब यहाँ आ सकते हैं गार्डन वर्ल्ड में, और उसके जो साइड में ये क्या है, लोटस। ये है अपना वाटर गार्डन, लोटस वाटर गार्डन।
फ्रेंड्स आपको लग रहा होगा ये रस्टेड है, बट ये रस्टेड नहीं है, ये उन्होंने स्टील के ऊपर इसे कोटेड कर रखा है, पेंट ऐसा फील दे रखा है, क्योंकि अगर रस्ट करेंगे तो किसी को कट हो गया, कुछ हो गया तो दे गॉट इन्फेक्शन और इंजरी समथिंग, बट दिस इज जस्ट फॉर दी फील कि हाँ दिखा देते हैं एज पर एंटीक है, सो वन कैन परचेज एंड दीज आर द वुडन शो पीसेस जो आप अपने घर ले जा सकते हो। मुझे इनकी एक बहुत अच्छी चीज़ है, क्यूट से शूज़ पहन रखे हैं इन्होंने, बूट्स एंड द अमेजिंग आउल, इतने क्यूट से आउल लग रहे हैं ये।